Yeah, hi, good morning all of you, and welcome to this 72 episode of this live show. And I am at Science Activity Center of ICER, and today I would like to thank the entire staff, Mr. Ashok Rupner sir, and his and all his colleagues to allow me to share my thoughts about our insects on this live show. So today we'll be discussing some part about the insects, and we'll try to understand, try to know what these insects are. So as the title goes, the insects, the unexplored gems of biodiversity. So very quickly, let me come to this entire biodiversity. So of course, everyone knows what is biodiversity, and we just know, okay, there's a biodiversity, and out of this total biodiversity, 70% of this diversity are insects. So you know how big this these life forms are, and of course this 70% is always neglected. So aaj hum yahi insects ke bare mein, kit ke bare mein hum thodi jankari le lenge. Of course, this 70% cannot be squeezed in this just 1 hour, but I'll try my level best that how I can, you know, give some representative insects, and we'll talk about them, we'll try to understand them. Hum kuch keet ke baare mein jankari le lenge, aur jitna biodiversity aur insects diversity ke baare mein hum baat kar sakte hain, wo hum aaj ye episode mein jankari le lenge. सो जैसे हम हमें एक ही चीज़ पता है कि इंसेक्ट दिखा तो उसे मारना है. सो फर्स्ट थिंग कम्स इन माइंड इज इफ़ यू सी एन इंसेक्ट यू किल इट. सो नाउ वी हैव टू चेंज दिस थॉट एंड ट्राई टू सेव देम, ट्राई टू कंजर्व देम, बिकॉज यू नो व्हाट हैपेंस इज इफ़ यू रिमूव दिस इंसेक्ट वर्ल्ड फ्रॉम दिस डाइवर्सिटी, यू कैन इमेजिन व्हाट द क्राइसिस वुड बी. एंड हेंस so what will be we'll just try to understand what these insects are. So kya hame pata hai ye insects kab ye planet ke upar aaye? So it is said that an estimate is about 385 million years ago ye keet pani se they have come on land, and from land they started moving, they started doing their activity, and from there they went to the trees or grass or the vegetations. So that's how the journey started for these insects. So if you see here in this slide, there's a big there are a lot of circles and a lot of things, a lot of these insects have been shown here. So earlier the insects were very primitive and they lacked wings, so they were wingless. So ye bahut hi interesting hai ki pani mein se jab bahar aaye to unko wings nahi the, aur baad mein they had to evolve themselves, and as from land they had to climb to eat vegetations. So they developed wings. So aise karte karte they started developing wings, and they started moving on the trees and plants for as a source of food. So ye bahut hi interesting journey tha unka evolution ka. And afterwards it is said that around 325 million years ago in Carboniferous period they developed wings. तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग था कि उन्हें विंग्स भी आ गए और लेग्स भी है, बॉडी पार्ट है. सो अ कॉमन इंसेक्ट अगर देखा जाए तो उसे हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन, अ पेयर ऑफ आईज, एंटीना, पेयर ऑफ एंटीनास, एंड थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स एंड टू पेयर्स ऑफ विंग्स. तो ये एक जनरल बॉडी प्लान इंसेक्ट के बारे में होता है. लॉट ऑफ इंसेक्ट्स विच आर फाउंड, एंड इफ यू सी हियर कि ये पूरा जर्नी इंसेक्ट का हमारे प्लैनेट के ऊपर काफ़ी मिलियन ईयर्स से हमारे साथ ही इंसेक्ट्स रह रहे. एक इंटरेस्टिंग बात है कि बीटल्स के बारे में बोला जाता है कि दे हैव नॉट गॉन एक्सटिंक्ट. सो दिस इज सरप्राइजिंग. सो मोस्ट ऑफ द इंसेक्ट्स यू विल फाइंड दे हैव ट्रेवल्ड सिंस दैट इरा टिल प्रेजेंट डे. सो लॉट ऑफ रिसर्च हैज़ बीन डन, एंड लॉट ऑफ पीपल आर वर्किंग ऑन द इंसेक्ट जर्नी from the first day till present day. And some interesting research has come out that plant and insect have evolved together. So in this particular picture we were just discussing about how the insect had their own journey.
Here, this picture is this picture will describe about he what is the size of insect on this planet, right? I mean to say the numbers. जैसे मैंने कहा था कि almost 75% population insects का है total diversity में. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो एक बहुत बड़ा बीटल यहाँ पे दिखेगा, तो that is depicting the size of the entire diversity. In that diversity, what is the insect diversity? So ये बहुत इंटरेस्टिंग है. सो एक प्रोफेसर थे रॉबर्ट मे, तो उन्होंने एक एस्टिमेट और एक एक ऐसा स्टडी किया है कि फैक्चुअल और एक्चुअल कितने स्पीशीज हमारे प्लैनेट के ऊपर है. वी नेवर नो द साइज, कितने स्पीशीज है, बहुत सारे स्पीशीज है. वी जस्ट से देर आर सो मेनी इंसेक्ट, सो मेनी स्पीशीज ऑफ इंसेक्ट, बट वी रियली डोंट नो वॉट इज द एक्चुअल फिगर. सो दे हैड सम मैथमेटिकल मॉडल डिजाइन, तो उसमें से दे ट्राई टू फिगर आउट दैट वॉट इज द गैप बिटवीन द एक्चुअल एंड फैक्चुअल. सो इन स्पेशली इन इंसेक्ट्स दे कुड फाइंड दिस गैप अप्रॉक्सिमेटली 70%. तो ये जो बहुत बड़ा डिफरेंस है जो हमें पता ही नहीं है, बिकॉज दिस इंसेक्ट्स आर ऑलवेज बीन नेग्लेक्टेड. तो बहुत कम इंसेक्ट्स के बारे में हमें पता है, एंड दिस इज़ वॉट द स्टडी इज, एंड दैट्स वेयर वॉट वी आर ट्राइंग टू डू इज वी आर ट्राइंग टू पॉपुलराइज दिस इंसेक्ट्स टू मेक मेक पीपल अंडरस्टैंड दैट ओके द इंसेक्ट्स आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. इंस्टेड ऑफ किलिंग दैम यू ट्राई टू कंजर्व दैम. Next picture is about the diversity which we are trying to narrow down from this whole big diversity to the urban diversity. So presently, since we are staying in cities and villages, especially in the houses, so this particular picture is about the narrowing of the diversity which is in the urban and peri-urban areas. सो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि हमारे आजू बाजू, बिकॉज हम जहाँ पे रहते हैं तो हमारे आजू बाजू में कौन से इंसेक्ट्स है, तो वी नो ओनली फ्यू ऑफ देम. हम बोलते हैं कि एक मक्खी है, एक स्पाइडर है. अब स्पाइडर इज़ नॉट एन इंसेक्ट, इट एन अरेक्निड, बट इट्स अ टाइप ऑफ आर्थ्रोपॉड. उसके बाद वी हैव सम बीटल्स, देन वी हैव सम वॉस्प. तो ये जो इंसेक्ट्स है जो हमें बहुत ही कॉमन है हमारे घर में कॉकरोच भी दिखता है, हमारे यहाँ पे मच्छर भी दिखता है. सो इफ़ यू फिगर आउट द डाइवर्सिटी विच यू आर गेटिंग इनसाइड द हाउस, ये बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये पूरे डाइवर्सिटी का एक यू नो एक सम टोटल है कि हमारे आजू बाजू वी आर स्टेइंग इन द डाइवर्सिटी ऑफ इंसेक्ट्स. सो this particular picture is talking about the diversity of insects and arthropods which are in the urban and peri-urban areas. uske baad aur narrow hum jayenge to understand what is the diversity inside your home. to yahan pe dekhenge aap dekh sakte hain ki almost 59% which is the diversity inside your home. usme मैक्सिमम आप देखेंगे दे फ्रूट फ्लाइज और वी कॉल इट एज ड्रोसोफिला, जो वेरी कॉमन है हमारे घर के अंदर. आप एक बनाना रखिए उसके ऊपर इमीडिएटली यू विल फाइंड लॉट ऑफ स्मॉल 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 फ्लाइज कमिंग. दीज आर ऑल फ्रूट फ्लाइज. सो द फर्स्ट एनकाउंटर विद अ इंसेक्ट इज योर फ्रूट फ्लाई, सेकेंड इज द मस्कीटो, एंड हियर यू विल फाइंड एंट्स ऑल्सो आर इक्वली इनसाइड द होम्स. तो ये जो है एक इंसेक्ट का डाइवर्सिटी जो है वो घर के अंदर ही इतना बड़ा है. ऑलमोस्ट 59% आर कंप्राइजिंग ऑफ फ्लाइज, बीटल्स एंड एंट्स जो हमारे घर के अंदर रहता है. एंड तो ये उनके बारे में जानकारी है. तो घर के अंदर है तो हमें एक ही चीज़ है कि ओके इनको मारना चाहिए. सो इफ यू अंडरस्टैंड व्हाट दे आर डूइंग एक्चुअली इन योर होम, तो देन आपको पता चल जाएगा कि दे आर एक्चुअली हेल्पिंग अस. ऑफकोर्स इज सो व्हाट दीज एंट्स आर डूइंग, दे आर कंटिन्यूसली टेकिंग द फूड. द फ्लाइज आर कन्वर्टिंग, दे आर ट्राइंग टू कन्वर्ट द गार्बेजेस इन टू द सिंपलर फॉर्म्स. The beetles are, you know, they are visiting our homes, especially on the, if you see the ladybird beetles, they would visit our gardens and they will try to take care of the pest. Now, we'll talk about some of the sample specimens or the, you know, itna pure diversity ke baare mein baat karna to very difficult hai ek ghante mein, lekin representative kuch insects ke baare mein hum aaj baat karenge. तो पहले हम बात करेंगे कुछ सॉलिटरी वॉस्प जो है, जो हमारे घर के एकदम पास में दिखती है. एंड वेरी कॉमनली वील सी दिस काइंड ऑफ पॉट्स. तो ये दीज आर यूजुअली कॉमनली सीन, दीज आर पॉटर वॉस्प.
एंड दे आर डार्क येलो मार्किंग्स उनके ऊपर रहते हैं, और सो दे विल हैव येलो एंड ब्लैक मार्किंग्स एंड वेरी पिक्यूलियर एक पॉट बनाते हैं एंड दे विल यूज मड वाटर एंड सलाइवा एंड दे मेक स्मॉल बॉल्स आउट ऑफ इट एंड देन दे विल पैट इट इन टू अ फॉर्म ऑफ अ पॉट. तो पॉट रेडी होने के बाद दे विल गेट सम कैटरपिलर, डंप इट इनसाइड, ले एग, कवर द पॉट एंड दैट्स वेयर द फीमेल कनेक्शन विद द नेक्स्ट जनरेशन इज ओवर. सो द नेक्स्ट जनरेशन स्टार्ट्स इनसाइड द पॉट. तो जैसे एग में से नेक्स्ट जनरेशन डेवलप होता है, इट विल फीड ऑन दैट कैटरपिलर एंड देन इट विल ब्रेक द लिड ऑफ दैट पॉट एंड देन इट विल फ्लाई ऑफ. सो दैट्स द नेक्स्ट जनरेशन कमिंग आउट. सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग दैट दीज आर सॉलिटरी वॉज. वो अकेली रहती है और अपना वो घर दिस पॉट के जैसा ये घर बना के उनका पूरा का पूरा लाइफ साइकिल वो कंप्लीट करती है. नॉर्मली ये पॉटर वॉज जो है दे प्रे ऑन स्पाइडर्स, बीटल लार्वाज, यंग कैटरपिलर्स एंड दे ऑल्सो फीड ऑन दे विल टेक सम नेक्टर ऑल्सो एंड प्लांट जूस. They need a lot of energy, so they are dependent on this nectar for energy. दूसरा जो है we'll talk about eusocial, that is ये जो bees है, honey bees के बारे में हमें काफ़ी जानकारी है, लेकिन but to just to make it more conversant that honey bees, उनके बीच में एक queen है, एक worker है, and you have drones. So drones are for mating, the workers are continuously doing their job and of making hive, bringing the food, and the queen is the one who takes care of the entire colony. So the way of communication is in different types. So the queen communicates with the workers and workers will communicate with the queen in the form of a dance. And also you will find that every queen or every hive has its own smell in the form of chemicals, so it's called as a pheromone. सो ये जो गंध होती है, ये गन एवरी कॉलोनी हैज़ अ सेपरेट गन एंड एवरी क्वीन हैज़ अ पिक्यूलियर स्मेल होता है उनके पास होता है, जिससे वो पूरी कॉलोनी को कंट्रोल कर सकते हैं. तो हनी भी एक पूरा एक सिस्टम है जिसमें आप देख सकते हैं कि द क्वीन इज़ टेकिंग केयर ऑफ द एंटायर हाइव. जैसे हमारे स्कूल में एक प्रिंसिपल है जो पूरा का पूरा स्कूल कंट्रोल करते हैं एंड यू हैव टीचर्स एंड यू हैव स्टूडेंट्स, ऐसे पूरी हायरार्की होती है, सिस्टम्स होते हैं. वैसे ही यहाँ पे हनी बीज में यू हैव वन क्वीन विच इज़ टेकिंग केयर ऑफ द एंटायर कॉलोनी. तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सिस्टम यहाँ पे आपको आप देख सकते हैं. इन अबाउट हनी बीज, एक बोला जाता है कि दे आर द बेस्ट पॉलिनेटर्स एंड अल्बर्ट आइंस्टाइन वंस सेड कि द डे यू फिनिश बीज इन विद इन नेक्स्ट 4 years ह्यूमन रेस इज फिनिश्ड. सो यू यू कैन अंडरस्टैंड वॉट एक्चुअली द मीनिंग ऑफ दिस स्टेटमेंट इज. नाउ वी विल सी ओवर हियर वन फिल्म एंड विच वेर यू कैन सी द क्वीन विच इज़ इन द सर्कल एंड देन यू कैन सी लॉट ऑफ वर्कर्स taking, you know, touching that queen and trying to communicate with her, and the slightly bigger ones are the drones, and that's how the queen is taking care of the entire colony. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे queen and उनका पूरा colony काम कर रहा है. तो इस so ये जो एक hive है, ये hive के अंदर क्या क्या movements उनके चालू रहते हैं. So that is very interesting about the queen, about the honeybees. नेक्स्ट वी गो टू वन मोर सॉलिटरी बी, दैट्स अ कारपेंटर बी. ये बहुत कॉमन है हमारे यहाँ पे, काफ़ी पैमाने में दिखती है. एक सॉलिटरी है, ब्लैक इन कलर, थोड़ा बड़ा है एंड देर आर मोर देन 450 डिस्क्राइब स्पीसीज इन द वर्ल्ड, बट आउट ऑफ विच 29 आर फ्रॉम इंडिया एंड देर आर फ्यू साइंटिस्ट हु आर वर्किंग, एंटमोलॉजिस्ट हु आर वर्किंग ऑन कारपेंटर बीज. But of course, there's a lot of information yet to be described from various places and various species. If you consider Maharashtra, we have 18 species from Maharashtra. Now, this carpenter bee is very interesting because it makes a hole inside the bark and then she will create chambers inside, and in each chamber, she will lay eggs. She will have a bee bread. And then
ये जो फूड सोर्स है वो उसके अंदर रख के उसके ऊपर एगलिंग किया जाता है। अब ये पूरे एगलिंग सिस्टम में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन सामने आई है कि सबसे टॉप चेम्बर जो होता है उस चेम्बर में ऑलवेज यू विल फाइंड मेल कारपेंटर बी कमिंग आउट। तो ये जो मिस्ट्री है आज तक उसका पता चला नहीं है, उसके ऊपर काफ़ी रिसर्च चालू है, बट ऑलवेज यू विल फाइंड कि जो सबसे ऊपर जो चेम्बर होता है उसमें ऑलवेज यू विल फाइंड दैट्स अ मेल हु इज़ गोइंग टू कम आउट। सो वो मेल बाहर निकल के बाकी चेम्बर्स को पंक्चर करके जो नीचे जो बाकी फीमेल्स कारपेंटर्स भी आती है तो उनके साथ बाद में मेट करता है। तो ऐसे बहुत इंटरेस्टिंग बिहेवियर आपको ये कारपेंटर की बी के बारे में पता चलेगा। तो इट इज़ ऑल्सो वेरी गुड पॉलिनेटर एंड यू विल फाइंड इट डूइंग पॉलिनेशन, एक्सेलेंट पॉलिनेटर, एंड बिकॉज व्हेन इट इज़ मूविंग फ्रॉम ऑन द फ्लावर्स सो व्हाट इट डज इज इट कैन ब्रश ईच एंड एवरी पार्ट। सो उसके लेग्स जो है इट हैज़ लॉट ऑफ हेयरी स्ट्रक्चर्स एंड दीज हेयरी स्ट्रक्चर्स विल हेल्प इन पॉलिनेशन। सो नेक्स्ट वी आर सीइंग अ वेरी इंटरेस्टिंग बी एंड दिस इज़ अ लीफ कटर बी। जो यहाँ पे फोटोग्राफ में दिखेगा आपको कि एक बी है, इट इज़ इट रिजेंबल्स टू अ हनी बी, लेकिन इट्स अ टिपिकल बी विच इज़ अ सॉलिटरी बी। एंड ये जो बी है वो एक लीफ के ऊपर इट मेक्स अ ब्यूटिफुल स्मॉल कट, इट टेक्स आउट अ डिस्क एंड शी विल कैरी द डिस्क बैक टू द हाइव, बैक टू द प्लेस वेयर शी इज़ मेकिंग द नेस्ट। अब ये नेस्ट जो बनाने की तकनीक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जो उसको एक टनल अगर मिल गया तो ये टनल के अंदर जाके शी विल जस्ट गो ऑन फीडिंग दोज लीफ, द लीव्स विच शी इज़ गेटिंग फ्रॉम द कट पार्ट ऑफ द लीव्स विच शी इज़ गेटिंग, एंड शी विल अरेंज इन सच ए वे दैट शी विल मेक दोज कंपार्टमेंट एंड सेल्स, एंड हर सेल के अंदर शी विल कीप वन कैटरपिलर एंड देन शी विल सील दैट लेइंग वन एग। तो ऐसे एक सिगार के जैसा पूरा स्ट्रक्चर रेडी हो जाता है। तो एक इंटरेस्टिंग है, और पूरा होने के बाद देन एंटायर थिंग एंटायर चेम्बर इज सील्ड एंड देन शी गोज टू द नेक्स्ट वन। तो ये जो बी है इट ऑल्सो हेल्प्स इन पॉलिनेशन। सो इट इज़ ईच नेस्ट हैज़ अ स्पेसिफिक ऑर्डर। सो ये जो लीफ कटर बी है जब व्हेन शी इज़ गोइंग आउट एंड शी हैज़ टू कम बैक, सो हाउ डज शी नेविगेट हर सेल्फ एंड हाउ डज शी नो दैट आई हैव टू गो टू दिस प्लेस वेयर आई हैव मेड द नेस्ट। सो एवरी नेस्ट हैज़ अ स्पेसिफिक ऑर्डर। सो दैट्स हाउ बाय केमिकल रिसेप्शन शी नोज वेयर टू रीच एंड विच प्लांट और विच लीव शी हैज़ टू कट एंड देन फ्रॉम विच लीव शी हैज़ टू मेक द एंटायर सिगार और द नेस्ट। नाउ आर्टिफिशियली ऑल्सो यू कैन मेक नेस्ट और स्मॉल नेस्ट बाई यूजिंग सम बैम्बू हलोज और सम ट्यूब्स, एंड दीज ट्यूब्स कैन बी अ वेरी गुड रेस्टोरेंट फॉर और दी होम्स फॉर दीज लीफ कटर बीज, एंड दे कैन मेक स्मॉल नेस्टिंग इन साइड दैट एंड दे कैन स्टे क्लोज टू योर एरियाज एंड वेयर दे विल हेल्प इन पॉलिनेशन। आफ्टर दैट यू हैव समथिंग आई मीन वेरी इंटरेस्टिंग वन मोर इंसेक्ट दैट इज अ टर्माइट। ऑफकोर्स पीपल आर स्केयर्ड ऑफ टर्माइट्स, आई डू अंडरस्टैंड, बिकॉज जैसे हमारे घर के अंदर ये आ जाती है तो बहुत ही तकलीफ हो जाता है, बिकॉज वॉट एवर द वुडन फर्नीचर इज सो वो टर्माइट उसे खा लेता है। ओवरऑल टर्माइट वी हैव मोर देन 2000 स्पीशीज वर्ल्ड वाइड, एंड लेकिन इंडिया में वी हैव 41 स्पीशीज एंड आउट ऑफ विच 28 स्पीशीज हैव बीन रिकॉर्डेड इन महाराष्ट्र। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि हमें टर्माइट्स बाहर गार्डन्स में भी दिखता है एंड देन यू हैव टर्माइट्स विच आर इनसाइड द हाउस ऑल्सो। नाउ व्हेन वी से इट इज़ अ टर्माइट एंड विच रिजेंबल्स वेरी क्लोज टू एन एंट, सो ऑलवेज इट इज़ कॉल्ड एज एन व्हाइट एंट। सो इट इज़ नॉट एन व्हाइट एंट, सो एंट एंड टर्माइट्स आर टोटली डिफरेंट। सो जस्ट ये यहाँ पे मैं बोलना चाहता हूँ कि चीटी और टर्माइट, उद्रिक जिसे बोलते हैं, ये दो अलग अलग भिन्न ग्रुप के इंसेक्ट्स हैं। सो दे हैव ये जो टर्माइट्स है दे मेक वंडरफुल माउंट्स, एंड ये जो माउंट्स है जमीन के ऊपर उनके टनल्स आ जाते हैं। सो दीज आर टिपिकल वेंटिलेशन माउंट्स, तो वेंटिलेशन के लिए यूज़ किया जाता है। एंड वन फंटास्टिक एग्जाम्पल वेरी रिसेंटली इट इज़ फ्रॉम जिम्बाब्वे, दैट एंटायर मॉल हैज़ बीन क्रिएटेड फ्रॉम द मिमिक्री आउट ऑफ दिस टर्माइट माउंट। तो
उनका वेंटिलेशन सिस्टम टर्माइट माउंड का, और जिम्बाब्वे का जो एक सुपर मॉल था वो मॉल में सिमिलर टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है. सो दे हैव ऑलमोस्ट सेव मोर देन 60% ऑफ देयर एफिशिएंसी एंड एनर्जी सेविंग्स. सो ये जो इंसेक्ट सॉरी टर्माइट माउंड जो रहता है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है कि पूरा वेंटिलेशन जो अंदर इतने लाखों के संख्या में आपको टर्माइट्स इकट्ठा रहते हैं. सो दे आर क्रिएटिंग लॉट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. सो दिस कार्बन डाइऑक्साइड नीड्स टू बी पम्प्ड आउट. सो इसके लिए ये वेंटिलेशन टनल्स रहते हैं, एंड बिकॉज ऑफ विच यू कैन सी द टनल्स हैव एट अ पर्टिकुलर हाइट. सो इंडिया में काफ़ी पैमाने में यू कैन सी द टर्माइट हाइट मोर देन 5 फीट और 8 फीट टॉल टर्माइट माउंट्स हमें दिखते हैं. तो दूसरा है कि ये जो टर्माइट्स अदर एनिमल्स विल ईट टर्माइट्स एज अ डेलिकेसी एंड अ फूड सोर्स एज फॉर द प्रोटीन एंड स्पेशली इन टर्माइट क्वींस जो बहुत बड़ी होती है उनका साइज़. सो वो एज अ प्रोटीन सोर्स करके भी यूज़ किया जाता है खाया जाता है. यहाँ पे जो टर्माइट माउंट दिखा है यू कैन सी देयर टनल्स आर कमिंग आउट, एंड ऑन द नेक्स्ट फोटोग्राफ्स इज अबाउट द टर्माइट वर्कर्स विच आर आउटसाइड, एंड ऑफ कोर्स द कलर इज वाइट, दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एज वाइट एंट्स, बट एक्चुअली दे आर नॉट वाइट एंट्स. सो नेक्स्ट इज अबाउट एंट्स जो चींटी है. कुछ दिन पहले वी हैड अ सेपरेट सेशन ऑन एंट्स, एंड सो ऑफ कोर्स यहाँ पे आई विल बी जस्ट टचिंग अपॉन व्हाट दीज एंट्स आर. सो यहाँ पे जो एंट्स दिख रही है दीज आर लेप्टोजिनस और प्रोसेशन एंट्स. तो ये इकट्ठा एक लाइन में एक कतार से चलती है, और जैसे हमारे यहाँ पे आर्मी या एनसीसी का जैसे दस्ता चलता है परेड में, तो उसी तरह ये जो एंट्स एक प्रोसेशन में चलती है. सो दे आर कॉल्ड एज प्रोसेशन एंट्स. तो अभी जो दिख रहा है कि दे आर कैरिंग सम एग्स एंड सम यंग वंस. तो दे आर कैरिंग फ्रॉम वन प्लेस टू द अनदर. सो ऐसे पूरा का पूरा उनका दस्ता चलता है, और दे आर टेकिंग दिस एंटायर फूड सॉरी दे आर टेकिंग कैरिंग दिस एग्स टू अनदर एरिया. सिमिलरली दे कैरी फूड सोर्स ऑल्सो. तो यहाँ पे हम ये एंट्स के बारे में देखेंगे कि दिस एंट्स आर कैरिंग द एग्स एंड द स्मॉल स्मॉल वाइट थिंग्स आर दी यंग वंस. तो यहाँ पे दे आर टेकिंग अ पर्टिकुलर ट्रेल. तो एंट्स या चींटियाँ जब चलती है तो वो खुद का रास्ता बनाती है, और जाते जाते बाकी चींटियों को भी यही बताया जाता है कि आपको यही कतार से चलना है. सो दे आर यूजिंग केमिकल्स एज अ सिग्नल, दे आर कॉल्ड फेरोमोन्स, एंड वॉट दे आर डूइंग इज दे विल चेक द केमिकल्स, एंड दैट्स अ केमो रिसेप्शन, एंड दे विल नो फ्रॉम विच ट्रेल दे हैव टू टेक. सो हम बचपन में अब हम सभी बच्चों ने कुछ ना कुछ एक किया होगा कि वॉल के ऊपर कुछ चींटी जा रही है, तो एक चींटी को मसल के अगर आपने उसको खींच लिया नीचे तो आप देखेंगे कि पूरी चींटियाँ वो लाइन पे चलती है. सो गेट दे गेट डिस्टॉर्टेड, दे स्टार्ट मूविंग, देर इज अ लॉट ऑफ अलार्म. सो बहुत ही कन्फ्यूजन हो जाता है वहाँ पे. तो दे फॉलो द ट्रेल विच एंट यू हैव किल्ड, एंड आप एक वहाँ पे काफ़ी कन्फ्यूजन आप देख सकते हैं. दूसरा जो वीडियो है उसमें यही चीटियाँ दे आर कैरिंग देयर फूड सोर्स, एंड यू कैन सी दे आर कैरिंग मॉथ एंड अ पार्ट ऑफ अर्थवर्म. तो एंट्स कितना वेट कैरी कर सकती है? सो इट इज़ ऑलमोस्ट 10 to 50 times इट्स ओन वेट. सो अगर मान लो 1 ग्राम की चींटी है तो शी कैन कैरी अप्रॉक्सीमेटली 10 to 50 grams ऑफ वेट विथ हर. तो ऐसा बहुत ही स्ट्रांग है, उनके लेग मसल्स भी उतने इंटरेस्टिंग है कि दे कैन कैरी स्ट्रांगली, देयर मैंडिबल्स जो है वो बहुत ही स्ट्रांग रहता है. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दे आर कैरिंग मॉथ, इट्स अ डेड मॉथ, एंड यू कैन सी हाउ फंटेस्टिक दे आर सिंक्रोनाइजली टेकिंग दैट फूड बैक टू देयर हाइव सॉरी बैक टू देयर नेस्ट. एंड बारिश हो, धूप हो या ठंड हो, ये तीनों सीजन्स में दे डू दिस जॉब परफेक्टली. नेक्स्ट स्पेसिमिन व्हाट वी आर डिस्कसिंग इज अबाउट द ड्रैगन फ्लाई चतुर. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसेक्ट है, एंड यहाँ पे दिस इज़ अ वेरी गुड कार्निवोर.
मीन्स ही कैन ही ईट्स अदर इंसेक्ट्स एंड फ्लाइज. एंड यहाँ पे देखा जाए तो वी नो अप्रोक्सीमेटली देर आर 5,000 नोन स्पीशीज अक्रॉस द प्लैनेट, अक्रॉस द वर्ल्ड. बट ऑफकोर्स देर आर वी नो, एज आई टोल्ड यू कि वी नो वेरी फ्यू ऑफ देम. नाउ यहाँ पे जो ड्रैगन फ्लाई बैठा है, ऑलवेज यू विल फाइंड ड्रैगन फ्लाइज नियर द एक्वेटिक वेजिटेशन, बिकॉज उनकी लाइफ साइकिल जो है तो एक स्टेज वो एग एंड लार्वल फेज है जो पानी में है टिल प्यूपेशन, एंड फ्रॉम प्यूपेशन इमिजिएटली दे आर अर्बोरियल, दे गो इन द एयर. सो ड्रैगन फ्लाई, जब आप ड्रैगन फ्लाई को कहीं सबस्ट्रेटम के ऊपर बैठा हुआ देखेंगे तो इन मॉर्निंग आवर्स यू विल फाइंड देम बास्किंग फॉर सम टाइम. एंड एज द सन राइजेस तो सन जनरेट्स हीट इन द विंग मसल्स एंड देन दे स्टार्ट फ्लाइंग. सो दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग दैट आपको ऑलवेज यू विल फाइंड ड्रैगन फ्लाइज इन अर्ली मॉर्निंग्स, दे आर वेटिंग फॉर द सन टू कम आउट एंड देन दे स्टार्ट मूविंग. विद द स्पीड एंड एजिलिटी अलॉन्ग विद स्मॉल इंसेक्ट्स, दे विल कंज्यूम द लार्जर प्रेज ऑल्सो, बिकॉज दे नो हाउ टू प्रेडेट, एंड वेन दे आर मूविंग इन एयर सो दे हैव अ वेरी गुड आई ऑन दी प्रे एंड ऑर द फूड सोर्स दे आर लुकिंग फॉर. एंड सडनली दे कैन यू नो जम्प ऑन द, और इन एयर ओनली दे विल कैच होल्ड ऑफ दीज प्रेज और द स्मॉल इंसेक्ट्स एंड दे विल ईट. वेरी इंटरेस्टिंग अबाउट देम इज दी मेटिंग पैटर्न दे हैव. दो दे हैव अ टिपिकल मेटिंग दैट दे मेक अ सर्कल एंड दे विल मेट इन द एयर इट सेल्फ. देर आर सम स्टडीज गोइंग ऑन अबाउट ड्रैगन फ्लाई माइग्रेशंस. तो अभी ये बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन सामने आई है कि दे आर मूविंग फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर कंट्री. सो अप्रॉक्सीमेटली द स्टडीज टिल नाउ हैव सम अप टू से अप्रॉक्सीमेटली 6,000 किलोमीटर्स द ड्रैगन फ्लाईज आर मूविंग. सो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बिकॉज यू कैन सी द साइज ऑफ दैट इंसेक्ट एंड यू कैन इमेजिन द वे दे आर ट्रैवलिंग फॉर सो मेनी किलोमीटर्स. सो यू कैन सी हाउ मच एनर्जी दे वुड रिक्वायर टू मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनादर. सिमिलर टू ड्रैगन फ्लाई यू हैव डैमसल फ्लाई. सो देर इज अ डिफरेंस इन ड्रैगन फ्लाई एंड डैमसल फ्लाई, सो आई वेरी शॉर्टली आई विल बी डिस्कसिंग दैट. सो डैमसल फ्लाई इज अ टिपिकल जाइगोप्टेरा. जाइगोप्टेरा इज सेम विंग्स, तो उनका जो विंग्स है वो दोनों सेम होता है. एंड वेन दे आर रेस्टिंग यू विल फाइंड द विंग्स आर क्लोज, एंड इन ड्रैगन फ्लाई यू विल सी द विंग्स आर ऑलवेज ओपन. तो ये जो ये एक मेजर डिफरेंस है. सेकेंड इज दी एब्डोमिनल रीजन. सो ड्रैगन फ्लाई में एब्डोमिनल रीजन बहुत बड़ा होता है, एंड इन डैमसल फ्लाई यू कैन सी द एब्डोमिन रीजन इज वेरी थिन. एंड द थर्ड मेजर डिफरेंस इज अबाउट दी आईज. सो ड्रैगन फ्लाई में आप देखेंगे कि आईज पूरा हेड को कवर करता है, एंड इन डैमसल फ्लाई यू विल फाइंड द आईज आर टूवर्ड्स द आउटसाइड एंड देर स्मॉल, देर इज अ गैप बिटवीन द आईज. So that's this is something about dragonfly and damselfly. Both are close to the aquatic vegetations. They you will find close to the aquatic side, and both have the similar life cycles. Now, in dragonfly and damselfly exhibit a unique mating wheel posture. It's like a circle, as I told you. कि वो हवा में ही they will mate and they make a typical wheel like posture. And that's how they complete their mating, and then the life cycle is completed after this. Next, we'll be discussing something about the predators of the insect world. So, ये बहुत ही interesting topic है कि ये जो predators है. So, like in the entire biodiversity, you'll find there's a predator and a prey relation, and you have predators who are dependent on the prey. So likewise, in insect world also we have predators and preys. So these predators are totally dependent on other insects, which are herbivores. Now here we have three predators. Now as I again I am telling you, ki these are just representative ones, ki from the insect world. So pehla hai jo ladybird beetle is a excellent example of predator. Who takes care of the sucking pest in your gardens. So normally you will find this ladybird beetle, it's called as a transverse ladybird beetle, and this is very common in our gardens, because jahan pe aphids aate hain, aphid attack hota hai wahan pe, immediately ye ladybird beetles attract ho jate, they lay eggs and then their larval forms, there is a grub which starts eating the aphids very quickly.
सेकंड जो है इज कॉल्ड एज अ प्रेइंग मैंटिस। ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसेक्ट है क्योंकि दिस इज नोन एज अ सुपर प्रेडेटर, बिकॉज जैसे फॉरेस्ट में टाइगर एज अ सुपर प्रेडेटर बोलते हैं और द अपेक्स स्पीशीज बोलते हैं, तो यहाँ पे प्रेइंग मैंटिस इज सपोज टू बी द अपेक्स स्पीशीज। एंड द थर्ड इज द ग्रीन लेसविंग। सो दिस इज ऑल्सो एन एडल्ट ऑफ अ ग्रीन लेसविंग, अ न्यूरोप्टेरन, बट द एडल्ट डजेंट फीड ऑन इंसेक्ट फॉर्म्स, बट द लार्वा इज अ वोरेशियस प्रेडेटर एंड ऑल्सो वेरी गुड बेनिफिशियल इंसेक्ट यूज इन एग्रीकल्चर टू कंट्रोल द एफिड्स। तो ये तीनों जो इंसेक्ट्स है, दीज आर द वंडरफुल एग्जाम्पल्स ऑफ प्रेडेटर्स ऑफ द इंसेक्ट वर्ल्ड। सो इन सो वी नाउ वुड सी द फर्स्ट वीडियो अबाउट द ग्रीन लेसविंग लार्वा, विच हियर इन दिस वीडियो यू कैन सी द लार्वा इज ऑन द राइट हैंड एंड शी इज ईटिंग एफिड। नाउ शी इज ईटिंग एफिड, सो वॉट शी डज इज शी वुड पियर्स द वेनम ग्लैंड इन साइड द बॉडी एंड देन शी वुड कंज्यूम द एंटायर लिक्विड फ्रॉम द एफिड, मेक श्योर दैट एफिड इज टोटली किल्ड। सो हियर यू आर सींग दैट हाउ द ग्रब ऑफ द ग्रीन लेसविंग इज ईटिंग दैट एफिड। सो शी मेक श्योर दैट एंटायर एफिड इज फिनिश्ड। सो इन द स्क्वेयर बॉक्स यू कैन सी द वेनम ग्लैंड विच इज कमिंग आउट एंड शी हैज पंक्चर्ड द एफिड एंड दैट्स हाउ शी इज यू नो टेकिंग इन द फ्लूइड, मेकिंग श्योर दैट द एफिड इज फिनिश्ड। सो दैट्स हाउ दे वुड प्रेड इट ऑन। नाउ आफ्टर दिस वी हैव वन मोर मूवी विच शोज अबाउट द प्रेडेशन ऑफ द प्रेइंग मैंटिस। तो ये प्रेइंग मैंटिस जो है वो एक क्रिकेट यानी वन मोर इंसेक्ट जो इंसेक्ट को खा रहा है एंड हियर यू विल फाइंड दैट दिस इज अ वीडियो एट अ नाइट टाइम एंड दिस प्रेइंग मैंटिस वाज अप्रोक्सीमेटली 10 फीट ऑन द ट्री एंड ही हैड कॉट वन क्रिकेट एंड देन ही वाज ईटिंग दैट क्रिकेट पीसफुली। सो ये पूरा एक्टिविटी रात में चलता है। सो मोस्ट ऑफ द प्रेडेशन एक्टिविटी हैपन्स एट नाइट एंड मोस्ट ऑफ द इंसेक्ट्स आर एक्टिव एट नाइट ऑल्सो एंड दैट्स वेयर यू विल फाइंड। सो दिस इज हाउ दे विल प्रेडेट एंड टेक केयर ऑफ द एंटायर पॉपुलेशन। सो दे डू द जॉब ऑफ स्टेबिलाइजेशन ऑफ द पॉपुलेशंस इन द इंसेक्ट वर्ल्ड। सो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से प्रेडेशन आपको आप देख सकते हैं इंसेक्ट्स में। नेक्स्ट इज द स्टिक मैंटिस। दिस इज सम अगेन अ प्रे टाइप ऑफ अ प्रेइंग मैंटिस एंड हियर यू विल फाइंड दैट द बॉडी शेप इज लाइक अ स्टिक एंड दिस इज अ एक्सलेंट एग्जाम्पल ऑफ मिमिक्री एंड यू नो कैमोफ्लेज एंड सो दिस इंसेक्ट विल गो एंड सिट ओवर अ पर्टिकुलर प्लेस इन इनसाइड द ट्री। सो द इंसेक्ट्स डोंट नो दैट देर इज अ प्रेइंग मैंटिस सिटिंग एंड यू विल फाइंड इंसेक्ट्स विल कम क्लोज टू इट और दे क्रॉल ओवर दिस प्रेइंग मैंटिस एंड सडनली दे विल जस्ट कैच होल्ड ऑफ द इंसेक्ट एंड यू स्टार्ट ईटिंग इट। तो जैसे ये दिस इज द स्टिक मैंटिस। तो आफ्टर दिस वील गो टू द नेक्स्ट सम इंसेक्ट, दे आर कॉल्ड एज क्लिक बीटल्स एंड प्लांट हॉपर्स। सो एज आई एम अगेन टेलिंग यू कि वी आर जस्ट सीइंग सम रिप्रेजेंटेटिव इंसेक्ट्स। तो जैसे पहला जो बीटल है जो क्लिक बीटल है, सो इसका नाम है क्लिक बीटल, सो विच टेल्स अबाउट कि वो क्या एक्टिविटी करता है। सो इफ आई टच दैट बीटल इट विल मेक अ क्लिक साउंड। तो जब हम उसे टच करते हैं वो बीटल को, तो वो ही वुड रिलीज लॉट ऑफ एयर फ्रॉम इट्स बॉडी एंड इट हैज़ 4 हॉर्न्स, सो 2 हॉर्न्स ऑन द विंग्स एंड 2 हॉर्न्स ऑन द हेड रीजन बैक ऑफ द हेड। सो ये हॉर्न्स एक दूसरे के ऊपर बीट हो जाते हैं एंड मेकिंग दैट क्लिक नॉइज, तो इसे उसे क्लिक बीटल बोलते हैं। सो इट्स टाइप ऑफ अ डिफेंस मैकेनिज्म दैट क्लिक बीटल हैज़। तो कोई भी प्रेडेटर उसे कैच करने जाए और एनी बर्ड ट्राइज टू गो एंड कैच इट, इट मेक्स दैट क्लिक साउंड एंड देन इट विल ट्राई टू रन अवे फ्रॉम देयर। उसके बाद दीज आर प्लांट हॉपर्स, दीज आर 2 डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट हॉपर्स। ये प्लांट हॉपर्स जो है दे आर अ सकिंग पेस्ट, सो ऑफकोर्स दे आर अ प्रॉब्लम फॉर आर एग्रीकल्चर, बट इफ यू सी द ब्यूटी इज द शेप ऑफ द फेस, इफ यू सी द हेड रीजन इट्स लाइक अ शार्क,
तो उनके जो आंखें होती है वो साइड में, लेटरल साइड में होती है, और उनका जो फेयर हेड रीजन है वो थोड़ा शार्क के जैसा दिखता है। लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है, इतना छोटा इंसेक्ट है कि अप्रॉक्सीमेटली सेंटीमीटर साइज इंसेक्ट होता है, एंड नॉर्मली यू विल फाइंड देम ऑन द बैक साइड ऑफ द लीव्स। तो वहाँ बैठ के कंटिन्यूसली सक करते रहते हैं सैप, एंड बाय विच दे आर क्रिएटिंग एन इंजरी टू द प्लांट। सो ये जो फोटोग्राफ में आप देख रहे हैं कि वो प्लांट हॉपर के ऊपर दो हॉर्न्स दिख रहे हैं। सो दीज आर टिपिकल स्ट्रक्चर्स, दे आर मिमिकिंग लाइक अ थॉर्न। सो जैसे पेड़ के ऊपर कांटा रहता है, तो उसी तरीके से ये प्लांट हॉपर खुद को बचाने के लिए ये प्रोजेक्शंस उसके ऊपर डेवलप हो चुके हैं। एंड सो दैट अपीयर्स लाइक अ थॉर्न, एंड अदर इंसेक्ट्स मिस्टेक इट एंड दे विल जस्ट क्रॉल ओवर इट एंड दे विल सेव हिमसेल्फ। सो ये प्लांट हॉपर खुद को बचाता है। देन यू हैव ग्रास हॉपर। तो यहाँ पे जो दिख रहा है, दिस इज अ ग्रास हॉपर एंड दिस इज कॉल्ड एज अ लॉन्ग हॉर्न्ड ग्रास हॉपर, बिकॉज इसकी जो एंटीना है बहुत बड़ी होती है। तो यहाँ पे उसका साइज देखा जाए तो फ्रॉम लेग टू द एंटीना इतना बड़ा है, एंड इट विल कैमोफ्लेज इट सेल्फ बिकॉज ऑफ द कलर, एंड स्पेशली ड्यूरिंग दिस रेनी सीजन्स यू विल फाइंड ग्रीन एवरीवेयर, इट इज़ ग्रीन एंड पूरा हरा भरा होता है, तो उसी के अंदर ये ग्रास हॉपर्स भी रहते हैं। सो उनको जो पिगमेंट्स है, सो पिगमेंट्स गिव दैट टिपिकल कलर, ग्रीन कलर टू देम, एंड दे आर वोरेशियस फीडर्स, दे इज अ मेजर दे आर मेजर पेस्ट फॉर द ग्रीन्स। एंड सो ये जो है यहाँ पे इज अ निम्फ बिकॉज इट डजेंट हैव द विंग्स प्रेजेंटली। यहाँ पे तीन इंसेक्ट्स दिखाए, वन इज द क्रिकेट, सेकेंड इज दी ग्रास हॉपर, एंड थर्ड इज दी लोकस्ट। सो हम पहले क्रिकेट के बारे में बात करते हैं। सो क्रिकेट इज वन वेरी इंटरेस्टिंग इंसेक्ट जो हमें, इट्स अ नॉक्टर्नल इंसेक्ट, एंड ये रात में काफ़ी आवाज़ करता है, किर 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 किर, अलग अलग टाइप के इन क्रिकेट्स अलग अलग टाइप का आवाज़ निकालते हैं, और पूरी रात ये आपको आवाज़ सुनाई देगा। और नीचे जो फोटोग्राफ है उसमें क्रिकेट अपने विंग्स ओपन करता है, सो ये जो आवाज़ एम्पलीफाई होता है जो, सो दैट्स अ टिपिकल वे दे वुड एम्पलीफाई द साउंड। सो दैट्स अ टिप दे वुड स्ट्राइडुलेट एंड मेक नॉइज, एंड दैट नॉइज इज बींग ट्रांसमिटेड थ्रू द विंग्स इन द फॉर्म ऑफ स्पीकर्स, एंड वो बहुत दूर तक इनके आवाज जाता है, वी कैन हियर देम फॉर अ लॉन्गर डिस्टेंसेस। सेकेंड फोटोग्राफ इज अबाउट दी ग्रास हॉपर, इट्स अगेन अ निम्फ, एंड दिस इज द टिपिकल ग्रास हॉपर, और आई वॉन्टेड टू शो यर दी पिगमेंट कलर विच दे टेक फ्रॉम दी वेजिटेशन एंड दे कैमोफ्लेज देमसेल्फ। सो ये जो बीच में जो ग्रास हॉपर है, इट्स अगेन अ निम्फ, बट यू सी द कलरेशन एंड हाउ इट विल मिमिक टू दी क्लोज बाय वेजिटेशन एंड सेव हिमसेल्फ। थर्ड इज द लोकस्ट, इज अगेन अ फॉर्म ऑफ अ ग्रास हॉपर टर्न इन टू अ लोकस्ट। सो नॉर्मली ये लोकस्ट डेजर्ट में होते हैं, एंड देर इज अ ट्रिगर विद द टेम्परेचर कंडीशंस। सो दीज ग्रास हॉपर्स आर सॉलिटरी एंड देन दे गो इन अ ग्रिगेरियस फेज एंड दे हैव बॉडी चेंज ओवर ऑफ 22%। सो ये जायंट हो जाते हैं एंड देन दे बिकम फ्रॉम सॉलिटरी फेज टू अ ग्रिगेरियस फेज एंड दे कम टुगेदर, ये पूरी पूरी झुंड में आ जाते हैं, एंड फ्रॉम अफ्रीकन रीजन्स दे रीच टिल राजस्थान इन इंडिया। तो ये नोन माइग्रेशन है लोकस्ट का। तो सो दिस इज बेसिकली दैट लोकस्ट, सो इट्स अ मेजर प्रेडेटर, सॉरी इट्स अ मेजर पेस्ट, बिकॉज ये जहाँ जहाँ पे लैंड हो जाते हैं तो वहाँ का पूरा वेजिटेशन खा लेते हैं। सो दीज आर वोरेशियस फीडर्स बिकॉज दे नीड लॉट ऑफ एनर्जी टू मूव ड्यूरिंग देयर माइग्रेशंस। नेक्स्ट इज कैंडिडेट इज द बीटल, एंड बीटल्स तो बहुत ही सुंदर होते हैं, और यहाँ पे आप देखेंगे तो काफ़ी, यानी तीन चार बीटल्स मैंने यहाँ पे दिखाए हैं, बट पूरे इंसेक्ट वर्ल्ड में मैक्सिमम दैट इज 30% आर द बीटल्स। अब ये बीटल जो है वो टिपिकल कैरेक्टर है, आप उनके विंग्स अगर देखेंगे तो बाहर के जो विंग्स है, फर्स्ट पेयर ऑफ विंग्स, दे आर कन्वर्टेड इंटू स्ट्रांग विंग्स, सो दे आर प्रोटेक्टिंग द बॉडी, सो उसे एलिट्रा बोलते हैं। सो सेकेंड पेयर इज अ सॉफ्ट विंग, सो वो ये एलिट्रा के अंदर चला जाता है। सो ये विंग जो है ये पूरी बॉडी को कवर करते हैं, एंड दे आर सेविंग द बॉडी और दे आर प्रोटेक्टिंग द बॉडी। बीटल्स बहुत अलग अलग टाइप के होते हैं, ब्यूटिफुल कॉम्बिनेशन यू विल फाइंड इन बीटल्स। तो
तो यहाँ पे जो है पहला जो है हॉर्न बीटल, जो बहुत ही बड़ा रहता है, ऑलमोस्ट ऑफ साइज ऑफ योर हैंड, तो इतना बड़ा बीटल है। फर्स्ट शावर्स होने के बाद ये कभी मोस्टली यू विल फाइंड देम कमिंग आउट। तो इनका जो अर्लियर स्टेज है, इट इज़ अ ग्रब विच इज़ स्टेज इनसाइड द ट्रीज। सो ट्रीज को वो पंक्चर करके अंदर जाके अंदर पूरा ग्रीन पार्ट खाने के बाद, सो दे विल प्यूपेट एंड देन यू हैव दिस एडल्ट कमिंग आउट। सेकेंड बीटल इज़ दी जून बीटल। जून बीटल के बारे में बात करना है तो नॉर्मली इन द मंथ ऑफ जून बारिश के मौसम में ये बीटल्स आना चालू होता है। सो इनके अर्लियर स्टेज है वाइट ग्रब्स। सो ये वाइट ग्रब्स आर अगेन अ पेस्ट फॉर दी लॉन्स, बिकॉज वो नीचे लॉन के नीचे जाके वहाँ पे पूरा रूट खा लेते हैं। सो रूट खाने के बाद प्लांट जो है वो मर जाता है। सो एक्चुअली दीज आर ऑल पेस्ट, बट द ब्यूटी इज दे आर डूइंग सम अदर एक्टिविटीज ऑल्सो ऑफ पॉलिनेशन। देन यू हैव एमोरेशिया बीटल। ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बीटल है, यू कैन सी द फोटोग्राफ। ये एक पेंट ब्रश के टिप पे खड़ा है, तो यू कैन सी द साइज ऑफ दैट बीटल, हार्डली लेस देन एन एमएम। बट दिस बीटल स्टेज इनसाइड दी प्लांट, इनसाइड द ट्री। तो पूरी कॉलोनी उनकी ट्री के अंदर होती है। वेरी क्रिप्टिक बिहेवियर, ये दे नेवर कम आउट एक्सेप्ट जब उनको ब्रीड होना होता है, जब कॉलोनी फुल हो जाए, एक्सेस हो जाए, तब एक फीमेल फंगस लेके, एमरोशिया नाम का फंगस लेके निकलती है और दूसरे पेड़ पे लैंड होके वहाँ पे एगलिंग कर देती है। देन द न्यू कॉलोनी स्टार्ट। सो दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग अबाउट दिस। कभी आपने फ्यूल लीकेज के बारे में, यानी फ्यूल लाइंस पंक्चर किया है, ऐसे कभी न्यूज़ में देखा हो, तो दिस इज़ द बीटल विच गोज एंड पंक्चर्स द फ्यूल लाइंस। तो काफ़ी इसके बारे में डिस्कशन आपको, आप गूगल पे देख सकते हैं इसके बारे में। नेक्स्ट बीटल इज़ द ज्वेल बीटल। ज्वेल बीटल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ग्रुप है, जिसमें उनका जो एलिट्रा है, जो विंग्स है, वो इतना सुंदर दिखता है। एंड वेरियस कलर्स यू विल फाइंड, ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशंस एंड वेरी आर्टिस्टिकली मेड, वेरी डिफिकल्ट टू मिमिक दीज नेचुरल कलर्स। तो इतना सुंदर ये बीटल, ज्वेल बीटल है, उसे नाम ही उसका है ज्वेल बीटल। सो मोस्टली दीज आर द एडल्ट विल बी फीडिंग ऑन वेजिटेशंस, बट दीज आर टिपिकल ब्यूटिफुल बीटल्स ऑफ दिस एंटायर बीटल वर्ल्ड। नेक्स्ट जो है हम बात करेंगे एक डंग बीटल्स के बारे में। सो डंग बीटल्स आर वेरी स्पेसिफिक एंड वेरी पर्टिकुलर इंसेक्ट्स विच आर वर्किंग फॉर कन्वर्टिंग द डंग इंटू द सिंपलर फॉर्म्स। अब जैसे आप एक काउडंग देखेंगे, एक पैट पड़ा है, तो इमीडिएटली यू विल फाइंड, बिकॉज ऑफ दैट वोलाटाइल और द स्मेल ऑफ द डंग, इमीडिएटली यू विल फाइंड सम बीटल्स गेट अट्रैक्टेड। सो द फर्स्ट बीटल्स विच कम इन आर द डंग बीटल्स। तो ये डंग बीटल्स में भी तीन टाइप के डंग बीटल्स होते हैं। वन इज द ड्वेलर, जो अंदर रहता है, डंग के अंदर रह के उसको कन्वर्ट करता रहता है। सेकेंड इज दी टनलर, जो टनल्स बनाता है और वो डंग को रोल करके टनल्स में लेके जाएगा और वहाँ पे ब्रीड करता रहता है। और थर्ड वन इज द रोलर्स, सो जो छोटे छोटे बॉल्स बना के उनको घसीटते हुए, ढकेलते हुए वो अपने डेस्टिनेशन पे लेके जाते हैं। सो हमें ये नॉर्मली रोलर्स काफ़ी दिखते हैं बाहर, कि यू हैव टू बीटल्स कमिंग इन, दे रोल अ बॉल ऑफ डंग एंड दे आर पुशिंग टूवर्ड्स देयर डेस्टिनेशन। सो वील नाउ बी सीइंग अ फिल्म ऑन डंग बीटल, वेयर टू बीटल्स आर ट्राइंग हार्ड एंड यू कैन सी हाउ डू दे मूव देयर डंग टूवर्ड्स देयर हाउस। हियर यू कैन सी देर आर टू डंग बीटल्स एंड दे हैव रोल्ड द बॉल एंड नाउ दे आर स्ट्रगलिंग हार्ड एंड दे आर पुशिंग एंड यू कैन सी द ब्यूटी दैट हाउ एंड द स्ट्रेंथ ऑफ दीज बीटल्स, हाउ दे आर टेकिंग दिस एंटायर बॉल टूवर्ड्स देयर होम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इतनी ताकत लगा के और ये पूरे स्टोन्स के बीच में से ये इसको उठा के लेके जाना एक बहुत ही डिफिकल्ट टास्क होता है। एंड राइट, सो यहाँ आपने देखा कि कैसे उन्होंने पूरा जर्नी, आई मीन हाउ डू दे यूज देयर स्ट्रेंथ टू टेक दिस वन सिंगल स्मॉल बॉल, जो भी जो उनके साइज से भी बड़ा है,
एंड दे आर पुशिंग इट टूवर्ड्स देयर डेस्टिनेशन, दैट इज देयर ब्रीडिंग प्लेस. नेक्स्ट विल बी टॉकिंग अबाउट एक्वेटिक इंसेक्ट, दिस इज डिटिस्कस एंड वर्लीगंग बीटल, वर्लीगिग बीटल्स. ये बहुत इंटरेस्टिंग बीटल्स हैं जो एक्वेटिक, इन्हें पानी में रहते हैं, एंड देर आर अप्रोक्सीमेटली 700 स्पीशीज वर्ल्ड वाइड. और इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो टाइप के, एक बड़ा है एंड देन देर आर फ्यू विच आर टुगेदर, दे आर स्टेइंग टुगेदर. तो ये जैसा हमारे यहाँ पे जैसे चीकू में जो सीड रहता है, चीकू के सीड के जैसे दिखते हैं, जो पानी में काफ़ी सारे इकट्ठा रहते हैं, दे आर व्रिगलिंग कंटिन्यूसली, दे आर मेकिंग लॉट ऑफ रिपल्स इनसाइड द वाटर. सो दीज आर वर्लीगिग बीटल्स. द ब्यूटी ऑफ दीज बीटल्स इज दे आर कॉल्ड एज बायो इंडिकेटर्स, बिकॉज इफ यू फाइंड दीज बीटल्स इन वाटर, दैट वाटर इज प्योर एंड पोर्टेबल. पोर्टेबल यानी आप पी सकते हैं उसे. एंड अदर वन, इफ यू सी द ब्लैक वन, द बिग वन, दिस इज कॉल्ड डिटिस्कस एंड दे आर ऑल्सो एक्वेटिक. एंड द ब्यूटी इज दे आर ऑल्सो बायो इंडिकेटर्स, एंड इफ यू फाइंड दीज बीटल्स, द वाटर इज पोर्टेबल. नॉर्मली यू विल फाइंड ऑल दीज इंसेक्ट्स इन यू नो क्लोज बाय फ्रेश वाटर पॉन्ड्स, लेक्स. सो लेक्स के मार्जिन्स के यहाँ पे आपको ज़्यादा दिखेगा, स्ट्रीम्स में दिख सकता है जहाँ पे स्टैग्नेशन थोड़ा हो चुका है, बॉग्स में दिखेगा, स्वैम्प्स में दिखेगा, रोड साइड डिचेस में भी आप देख सकते हैं, लेकिन वहाँ पे जो पानी स्टैग्नेट हो जाता है, बट टिल सम टाइम एज स्पेशली यू हैव सम फ्रेश वाटर गेटिंग एडेड टू इट. अब ये डिटिस्कस इज अ वेरी गुड प्रेडेटर बिकॉज इट फीड्स ऑन द एक्वेटिक लाइफ इन साइड द वाटर. सो इट इज टेकिंग केयर ऑफ ऑल दी, सो इट विल कंज्यूम ऑन द टैडपोल्स, स्मॉल फिश, उनको खा के वो अंदर की सफाई करते रहते हैं पानी की. और डिटिस्कस के बारे में और दिस ये एक्वेटिक बीटल्स के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनकी जो आँखें रहती है, जब ये पानी के सरफेस पे है, व्हेन दे आर ऑन द सरफेस ऑफ वाटर, सो दे कैन सी बिलो एंड दे कैन सी अबव द वाटर. सो इनकी आँखें जो है ना, इट इज स्प्लिट. सो नीचे जो फोटोग्राफ है उसमें आप देख सकते हैं वेरी क्लियरली दैट यू हैव आई ऑन द अबव साइड ऑफ द हेड एंड यू हैव आई ऑन द बिलो ऑफ द हेड. तो एक ही आय है लेकिन वो स्प्लिट हो चुका है एंड दोनों साइड से उसे रिसेप्शन जाता है इनसाइड द न्यूरॉन्स एंड देन दे विल फिगर आउट कि पानी के अंदर क्या है, पानी के बाहर क्या है. साइमल्टेनियसली एक ही टाइम दे कैन सी बोथ दी सर्फेसेस. सो ये तो इंसेक्ट वर्ल्ड का बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमेना है कि एक ही टाइम यू कैन सी बोथ आउटसाइड एंड इनसाइड द वाटर. नेक्स्ट इज कैंडिडेट इज दी रॉबर फ्लाई. ये तो बहुत इंटरेस्टिंग फ्लाई है. नॉर्मली हमारे यहाँ पे दिखता है, इट रिजेंबल्स टू अ ड्रैगन फ्लाई, बट नो, इट्स अ रॉबर फ्लाई. और ड्रैगन फ्लाई से काफ़ी छोटी होती है, विंग्स फोल्डेड होते हैं, अंदर रखा जाता है. एंड यहाँ पे दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज एन असैसिन फ्लाई बिकॉज शी इज़ नोन टू गो एंड कैच होल्ड ऑफ इट्स प्रे इन द एयर. तो ऑलवेज यू विल फाइंड कि रॉबर फ्लाइज ऊपर बैठे रहते हैं ऑन दी विंटेज पॉइंट्स और वहाँ से दे आर ऑब्जर्विंग दी प्रे और दे आर फूड सोर्स. एंड जैसे ही उनको फूड मिल जाता है, दे विल फ्लाई टूवर्ड्स इट, पाउंस इट एंड कैच इट इन द एयर इटसेल्फ. सो देर आर मोर देन 6,000 स्पीशीज नोन वर्ल्ड वाइड. और प्रेडेशन के बारे में इज देर वेरी इंटरेस्टिंग वे ऑफ प्रेडेशन. तो जैसे ही वो हवा में उनको पकड़ लेते फूड को, दे विल इंट्रोड्यूस अ फ्लूइड दैट इज अ सेडेटिव फ्लूइड और द फ्लूइड विच ब्रेक्स डाउन द मसल टिश्यूज एंड सो द प्रे इज टोटली मोशनलेस एंड विद दैट इमीडिएटली दे स्टार्ट सकिंग द प्रे. तो जैसे ये रॉबर फ्लाई. उसके बाद और एक इंटरेस्टिंग इंसेक्ट है विच इज़ कॉल्ड एज अ सिकाड़ा. अब ये जो सिकाड़ा है, दिस इज यू मस्ट हैव हर्ड कि फॉरेस्ट में आप जब जाते हैं या इन स्पेशली इन द समर टाइम्स, यू विल फाइंड अ पिक्यूलियर साउंड किर कंटिन्यूसली, ये साउंड आपको आता रहेगा. सो दीज आर ऑल टिपिकल सिकाड़ास एंड दे आर वेरी गुड कैमोफ्लेज. वो बार्क के ऊपर ऐसे बैठेंगे कि वो पता ही नहीं चलता है. एंड दे हैव अ टिपिकल माउथ विच इज़ लाइक अ सीरिंज. दे विल पियर्स थ्रू द टिश्यूज, स्टार्ट ड्रिंकिंग द सैप फ्रॉम द ट्रीज
एंड कंटिन्यूसली फीड ऑन द सैप. नाउ इनमें ओनली मेल सिकाड़ा सिंग, फीमेल डजेंट सिंग. तो ये बहुत ही यह है कि मेल बहुत आवाज़ करते हैं लेकिन फीमेल बिल्कुल आवाज़ नहीं करती है. इसमें एक चीज़ है कि हाउ डज दिस सिकाड़ा मेक दिस नॉइज़. ये तो बहुत यू नो दिस इज सच अ स्मॉल इंसेक्ट बट द साउंड इट प्रोड्यूसेस यू कैन हियर इट टिल किलोमीटर्स. सो इट हैज़ अ टिम्बल इनसाइड इट्स थोरेसिक रीजन एंड फ्रॉम देयर द वॉइस इज जनरेटेड. एंड नाउ इन दिस पिक्चर द लोअर पिक्चर यू विल सी एट यू देयर इज अ टिम्फेनम अ मेम्ब्रेन विच इज पॉपिंग आउट. So this membrane is the one which is acting like a speaker, and this the sound is amplified, and from here they vibrate, and these vibrations create that sound, and these vibrations which create the sound you can hear it for kilometers. So one more very interesting about these cicadas is when the female lays eggs on the tree bark, on hatching the larva drop down to the ground. And they can stay in the larval form for almost 7 to 11 years. And after that, they will go for pupations and then you will find new cicadas coming. So, very interesting about the insect life, about these cicadas. So, ये ऐसा एक ही है सिकाड़ा जिसमें ये जो larval stage है वो इतने साल जमीन पर रहती है. Normally, they are seen near the root zones. तो वहीं पे दे विल स्टे फॉर सो लॉन्ग. आफ्टर दिस वी हैव ज्वेल बग्स. वेरी इंटरेस्टिंग वन मोर बग. सो देयर इज अ डिफरेंस इन बीटल एंड बग. बोथ लुक सिमिलर बट द माउथ पार्ट्स आर डिफरेंट. यहाँ पे आप देख रहे हैं तो दीज आर निम्स एंड दे डोंट हैव विंग्स येट बट दीज आर ज्वेल बग्स. सो द ब्यूटी इज इफ यू सी द कलरेशन they are very similar to the jewel beetles. And यहाँ पे आप देख रहे हैं जो jewel bugs है because they are not beetles, they are bugs. So they what they do is they will just feed on the plant sap, make injuries to the plant, but not so significant that पूरा पेड़ मर जाएगा. But they are also in bug world, these bugs are also equally predators. So you get some group of bugs which do lot of predation. So you have assassin bugs, you have pentatomid bugs. So these are different kinds of bugs which normally do a work of predation also. अब next जो insect है वो fruit fly है. And this is a typical aggregation of a fruit fly. And यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सब fruit fly इकट्ठा एक जगह पे आए. अब घर के अंदर भी आप देखेंगे कि ये fruit flies इकट्ठा हो जाती है शाम में. सो ये जो इंटरेस्टिंग इनका बिहेवियर है कि डे लॉन्ग यू विल फाइंड देम डूइंग देयर एक्टिविटी नियर दी वेर एवर द फूड सोर्सेज. एंड नॉर्मली एट द इवनिंग यू विल फाइंड दे गो एंड एग्रीगेट टू वन पर्टिकुलर सम प्लेस इनसाइड द हाउस. सो दिस इज अ टिपिकल एग्रीगेशन यू हैव सीन. सो द आवर एग्रीगेशन इज बिकॉज ऑफ द केमिकल्स दे हैव. एंड सेकेंड इज फॉर द वॉर्म्थ एंड थर्ड इज फॉर द मेटिंग. सो ये सब इकट्ठा ऐसे हो जाती है. इज अ टिपिकल बिहेवियर आप देख सकते हैं यहाँ पे. एंड ये जो फ्रूट फ्लाइज है मैंने जैसे पहले कुछ स्लाइड्स में बताया कि वन ऑफ दीज इंसेक्ट्स इज अ डोमिनेंट इंसेक्ट इनसाइड योर होम. तो जहाँ पे आप मैक्सिमम फ्रूट फ्लाइज आप देखेंगे क्योंकि हम घर के अंदर हम फ्रूट्स रखते हैं या कर्ड मिल्की प्रोडक्ट्स जहाँ पे रहता है तो उसके लिए ये अट्रैक्ट हो जाता है. नेक्स्ट इज अ स्पिट बग. तो ये और भी एक इंटरेस्टिंग बग है. ये आप नेचर में आप देखेंगे तो समवन हैज स्पिट. तो दिखने में तो बहुत ही शैबी है लेकिन इसके ये स्पिट के अंदर एक बग होता है. सो ये दिस इज अगेन अ प्लांट सैप सकर बग. तो ये जो बग है वो इट विल कीप ऑन कंटिन्यूसली सकिंग द सैप एंड द सैप विथ बॉडी फ्लूइड इट मिक्सिस एंड मेक्स फोम. And this foam is given out from the anus and continuously it gives out the bubbles in the form of bubbles. So normally in a minute, एक minute में approximately 80 bubbles वो बनाता है और ये continuous process चालू रहता है because these bubbles don't burst so fast, so they remain for some time and that's how it will protect
सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है या सेल्फ डिफेंस के लिए भी यूज़ किया जाता है, सो दैट नो वन सडनली गोज एंड पिक्स हिम अप एज अ फूड सोर्स. सो ये टिपिकल बहुत इंटरेस्टिंग काइंड ऑफ इंसेक्ट है जो इसके ये स्पिट के अंदर रहता है, इज कॉल्ड एज अ स्पिट बग. उसके बाद हम बात करेंगे मॉथ्स, दीज आर टिपिकल लेपिडोप्टेरन्स. मॉथ्स यानी पतंग बोलते हैं, या तितली और पतंग. जो तितली है वो सवेरे दिखती है, इन मॉर्निंग टाइम्स यू विल सी बटरफ्लाइज एंड एट नाइट्स यू विल सी मॉथ्स. सो दैट्स वाई मॉथ्स आर नॉट दैट फेमिलियर बिकॉज इट्स वेरी डिफिकल्ट. रात यू नो एट नाइट इज वी हैव टू गो एंड स्टडी द मॉथ्स. हियर यू विल फाइंड देयर आर सो मेनी ब्यूटीफुल मॉथ्स, स्लाइटली ब्यूटीफुल कलर्ड दो, बट स्लाइटली डल कलर्ड एज कम्पेयर टू दी बटरफ्लाइज. ऑफकोर्स देयर इज अ ह्यूज वराइटी ऑफ मॉथ्स विच यू सी, एंड बिकॉज ऑफ दिस, बिकॉज दे आर हेल्पिंग इन कंजर्वेशन, ऑल्सो दे आर हेल्पिंग इन पॉलिनेशन. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट जॉब दे डू एट नाइट. सो दे हैव बीन यूज, आई मीन दे हैव बीन पॉपुलराइज बाय हैविंग क्रिएटेड अ मॉथ वीक. दो दे सेलिब्रेट अ मॉथ वीक ग्लोबली, दे सेलिब्रेट मॉथ वीक इन स्पेशली इन जुलाई. सो लास्ट वीक ऑफ जुलाई यू हैव मॉथ वीक. तो इस सो बिकॉज मॉथ्स के बारे में स्टडीज़ काफ़ी कम हुए हैं एंड इनकी जानकारी लेने के लिए ये ऐसे इवेंट्स किया जाता है. नेक्स्ट इज़ द बटरफ्लाई. बटरफ्लाइज के बारे में बहुत जानकारी अवेलेबल है, हमें अच्छे भी लगते हैं बिकॉज दिन में है, हमको दिखते हैं और लॉट ऑफ कलर्स, लॉट ऑफ ब्यूटीफुल कलरेशन दे हैव, दैट्स वाई दे हैव बीन स्टडीड मोर. And beautiful coloration and variety we get in our places butterflies ke bare mein. So of course they are all lepidopterans and they do a lot of good work in pollination as well, and of course they are also food source for other insects. So yahan pe ek jo film hum isme jo dikhaya hai ki there is a butterfly and it's trying to take nectar out. So uska jo mouth part hai it's like a proboscis or both syringe ke jaise long proboscis hai which is curled and kept, and whenever required it opens the entire proboscis, pierces, and then it will suck nectar from the flowers. After this we'll talk about weevils. Very interesting, one more insect, neglected ones. Hame kafi jankari hoti nahi hai inki. एंड ये जो छोटे छोटे विविल्स रहते हैं ये भी बीटल के ग्रुप में ही आते हैं. एंड ऑफकोर्स देर आर सम विविल्स विच आर पेस्ट, बट अदर्स हमारे घर के अंदर भी मिलते हैं. घर के अंदर हमारे जो धान रखा हुआ है वो धान के अंदर भी आपको राइस विविल्स देखने को मिलते हैं. तो हम एक साइड देखा जाए तो इट इज़ अ पेस्ट, बट द अदर साइड ब्यूटी ऑफ देम इज दे आर डूइंग लॉट ऑफ वर्क इन नेचर by helping nature in some or the other way. तो ये विविल्स है, if you see the coloration, if you see the body parts, इतने अच्छे हैं, camouflaging है, beautiful mimicries they display, and इनके जो mouth regions है वो modified होते हैं according to their feeding patterns. जो feed करना है उस हिसाब से उनके mouth parts designed होते हैं. उसके बाद हम फ्लाइज के बारे में बात करेंगे, जिसमें आप देखते हैं कि काफ़ी सारे फ्लाइज यहाँ पे दिख रहे हैं, एंड यू विल फाइंड लॉट ऑफ यू नो डिफरेंट स्पीशीज ऑफ फ्लाइज. सो वी हैव अर्लियर ऑल्सो डिस्कस्ड अबाउट फ्लाइज, बट हियर यू कैन सी लॉट ऑफ डिफरेंट काइंड्स ऑफ देम. सो देर आर सम फ्लाइज विच वुड फीड ऑन ब्लड. सो देर आर ब्लड सकिंग फ्लाइज, कॉमन फ्लाइज, डोमेस्टिक फ्लाइज, देन यू हैव फ्रूट फ्लाइज और दी वाइल्ड फ्लाइज. Then you have gnats, so the big ones with the big legs, so they are mimic to a mosquito, and so these are like lot of different flies which you can see. They have their own job. It's a dipteran, that is two wings. The next pair of wings is modified into a balancing organ called as halter. So यहाँ पे जो flies हैं उनको दो ही wings दिखते हैं, लेकिन second pair of wings is modified. उसके बाद मस्कीटो इज अ मेजर प्रॉब्लम. एवरीवन इज अफ्रेड ऑफ मस्कीटोज बिकॉज इट इज़ नोन टू ट्रांसमिट लॉट ऑफ डिसीजेज, बट यहाँ पे आप देखेंगे उनका इतना सुंदर उनका बॉडी स्ट्रक्चर है, व्हाट अ ब्यूटीफुल इंसेक्ट दिस इज, कि उनका जो विंग्स है उसके ऊपर जो फ्रिल्स है, व्हाट अ ब्यूटीफुल फॉर्मेशन दे हैव. द बॉडी इज यू नो द स्ट्रक्चर इज सो ब्यूटीफुल दैट द स्केल्स फॉर्म डिफरेंट कलरेशन पैटर्न्स. And you can see the mouth, the जो proboscis है, it's like a syringe,
एंड दैट इज द ब्यूटी ऑफ दिस फ्रॉम वेयर इट विल सक द ब्लड. लेकिन ऑन वन साइड इट इज़ अ मेजर वेक्टर फॉर अस, इट्स अ मेजर प्रॉब्लम एज अ मॉस्किटो. बट ऑन द अदर साइड द वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इज इट्स अ फूड सोर्स फॉर बैट्स. नाउ देयर इज अ रिलेशन बिटवीन बैट एंड मॉस्किटो बिकॉज बैट्स फीड ऑन मॉस्किटोज. नाउ इफ यू रिमूव द बैट्स देन यू हैव मॉस्किटो पॉपुलेशन राइजिंग. सो दैट्स हाउ द यू नो प्रे एंड प्रेडेटर रिलेशंस आर. वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट ऑल्सो. देन यू हैव एंट लायन. जब हम घूमते हैं तब बहुत बार हम मिट्टी के अंदर ऐसे होल्स दिखते हैं. सो दीज आर टिपिकल डेड ट्रैप्स एंड द स्मॉल इंसेक्ट्स फॉल इनसाइड दिस. एंड देन यू हैव एंट लायन लार्वा विच इज विच स्टेज बिलो दिस डेड ट्रैप एंड इट विल ईट. सो नॉर्मली इट्स कॉल्ड एज एन एंट लायन बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम एंट्स वुड फॉल इनसाइड दिस एंड दे आर नॉट एबल टू कम आउट. सो दिस इज अ टिपिकल डेड ट्रैप. सो दिस इज अ टिपिकल न्यूरोप्टेरन. अब यहाँ पे जो फोटोग्राफ है न्यूरोप्टेरन का और एंट लायन का, दैट्स एन एडल्ट वन एंड यू विल फाइंड दे हैव एंटीनास. दे आर वेरी सिमिलर टू ड्रैगन फ्लाई बट दिस न्यूरोप्टेरन हैज एंटीनास. सो ड्रैगन फ्लाई में आपको एंटीना नहीं दिखेंगे बट न्यूरोप्टेरन में आपको एंटीनास दिखेंगे. सो यू हैव एंटीनास. देन यू हैव बग्स. टिपिकल मैन फेस्ड स्टिंग बग्स. सो जैसे मैंने कहा कि बग्स एक अलग ही ग्रुप है जिसमें माउथ पार्ट मॉडिफाइड है एंड ब्यूटीफुल कलरेशन एंड देयर जॉब इज प्रेडेशन एज वेल एज दे फीड ऑन द प्लांट सैप ऑल्सो. सो हमारे यहाँ पे काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के बग्स दिखते हैं. ये जो रेड कलर के बग्स दिख रहे हैं, सो देयर इज अ टिपिकल कॉन्ग्रीगेशन इफेक्ट. सो एस्पेशली ड्यूरिंग मेटिंग दे विल कम टुगेदर. मोस्ट ऑफ द बग्स आर सॉलिटरी बट वेन दे हैव मेटिंग सीजन और मेटिंग पीरियड दे विल कॉन्ग्रीगेट टुगेदर and they have a typical gene pool which will they breed and then they again go to the solitary phases. This is one very interesting story which here I wanted to share with you all. ki ek wasp hai aur ye wasp ne ek cricket as a food source pakad liya hai and she has cricket ke antennas ko apne muh mein pakad ke use ghasit ke le ja rahi hai. So this is what an insect can do or a wasp can do. तो उसे बाद में पता चला कि ये क्रिकेट बहुत ही साइज से ज़्यादा है और बहुत ही स्ट्रांग है, तो उसे वो खींच नहीं सकती. सो शी ट्राइड स्ट्रगल्ड अ लॉट एंड शी ट्राइड टू पुल दैट क्रिकेट फॉर सम टाइम एंड बट एट द एंड फाइनली शी वॉज अनसक्सेसफुल बिकॉज शी कुडंट कैरी इट विथ व्हेन शी वॉन्टेड टू फ्लाई. And but then she left it. Immediately, within no time, ants started coming. And the moment ants came, they took this entire cricket to their nest. So, jivo jiva se jivanam, jaise bolte ki one insect is dependent on the another insect. And खाने खाने पे लिखा होता है, दाने पे लिखा होता है खाने वाले का नाम. सो इनिशियली वॉज स्टार्टेड ट्राइंग टू ईट और ट्राइंग टू कैच दैट क्रिकेट बट शी डिडंट गेट इट एंड फाइनली द क्रिकेट वॉज विद द एंट्स. सो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसेक्ट वर्ल्ड में ऐसा कंटिन्यूस चालू रहता है. लॉट ऑफ थिंग्स आर हैपनिंग इन दिस इंसेक्ट वर्ल्ड. सो दिस वॉज अ स्मॉल इंसेक्ट सेशन विच आई वॉन्टेड टू टच अपॉन and wanted to talk about the insect life and wanted to give a flavor of the beauty of this insect world and I hope you guys liked this small session. So I thank the entire team of ICER, especially the Science Activity Center. Once again, I would like to thank the entire support staff of the Science Center, and I think I'm open for questions now. Thank you so much. Yeah, I have some interesting questions over here. Okay, grasshopper population declines. Then it will negatively affect the number of birds and other smaller. Okay, so Sujata, I'm answering your question. Interesting. Yes, if you remove the grasshoppers from nature, then you can imagine what will happen to the birds or the entire food web or the food chain. So always remember that if you remove something
from the entire chain, then there's going to have an impact on the other species equally. So yes, insects are the major food source for many other animals and birds and other entire life. That's why, as I told you, ki 70% are insects. They are actually the food source for everyone. We are also slowly dependent on insects, so because as a food source, because these are all super foods for us because of the protein sources. Of course, there are a lot of questions which have come in, but I'll just select few of them. Of course, I cannot give justice to everyone, but let's see. Here I have given my email and my phone number. You can get in touch with me later on. And so there's one more question I can take is there's something about mosquito. Okay, Shlok is saying that just as dangerous as beautiful. So I hope you wanted to say that they are dangerous, but they are beautiful. Yes, I agree with you because they have to do their job and they are doing their job in nature, though they are dangerous, but of course they are equally beautiful. And that's a very good message that we have to conserve, we have to save these insects. And I hope everyone will join hands with me in this entire conservation movement. And yeah, thank you so much.